एक दुबली पतली सी बिल्ली, नाम था मीनू, रोज उस तंग गली में आती थी। एक दिन वो कूड़े से एक रोटी निकालकर भाग रही थी। तभी वो रोटी एक भूखे बच्चे के पास गिर गई। बच्चा चुप था। मीनू ने रोटी वापस नहीं ली, बस उसके पास बैठ गई। अगले दिन मीनू फिर आई, इस बार बिस्किट लेकर। अब रोज कुछ न कुछ लाती। लोग देख रहे थे। किसी ने वीडियो बना लिया। वीडियो वायरल हो गया। बिल्ली की ममता। अब मीनू सिर्फ गली की नहीं, पूरे इंटरनेट की हीरो बन गई। सबक: सच्चा प्यार बस दिल से होता है।